48তম ভারতীয় উপকূলরক্ষী বাহিনীর প্রতিষ্ঠা দিবস পালন। প্রতিষ্ঠা দিবস পালন করলো ভারতীয় উপকূলরক্ষী বাহিনীর হলদিয়ায় থাকা রাজ্য হেডকোয়ার্টারে। মঙ্গলবার 30শে জানুয়ারি হলদিয়ার হোভার পার্টি 48তম দিনটি পালনের আয়োজন করা হয়। ইন্ডিয়ান কোস্ট গার্ডের ইন্সপেক্টর জেনারেল ইকবাল সিং চৌহান এই দিনের অনুষ্ঠানে মুখ্য অতিথি হিসেবে উপস্থিত ছিলেন। এই দিনটি সম্পর্কে তিনি বলেন, সমুদ্র উপকূলবর্তী এলাকা নজরদারিতে ভারতীয় উপকূলরক্ষী বাহিনী যথেষ্ট গুরুত্বপূর্ণ পদক্ষেপ নিয়েছে। বিপদাপন্ন মানুষকে উদ্ধার করার পাশাপাশি বহু জাহাজকেও বিপদের হাত থেকে বাঁচিয়েছে। কয়েক হাজার মৎস্যজীবী আমাদের জওয়ানদের চেষ্টায় প্রাণে বেঁচেছেন। আমাদের কাজ এখানেই থেমে নেই। সমুদ্র উপকূলবর্তী এলাকায় জলদূষণ প্রতিরোধে আমরা প্রয়োজনীয় পদক্ষেপ করে থাকি। সমুদ্রে যাতে কোনো রকমভাবে প্লাস্টিক ফেলা না হয় সে ব্যাপারে নিরন্তর প্রচার অভিযান চালানো হয়। পশ্চিমবঙ্গ সমুদ্র উপকূলে নিরাপত্তা জোরদার করতে বাড়ানো হয়েছে নজরদারি। এই কর্মকাণ্ডে আধুনিক প্রযুক্তি বিজ্ঞানের সাহায্য নিয়ে দক্ষিণ চব্বিশ পরগনার ফ্রেজারগঞ্জ, পূর্ব মেদিনীপুরের জোনপুট সহ চারটি জায়গায় র্যাডার স্টেশন করা হচ্ছে বলে জানিয়েছেন তিনি। ইতিমধ্যে ফ্রেজারগঞ্জের কাজ সম্পূর্ণ হয়েছে, চলছে জোনপুট র্যাডার স্টেশনের কাজ। চলতি বছর আগস্ট মাসের মধ্যে চারটি র্যাডার স্টেশন গড়ার কাজ সম্পন্ন করার টার্গেট নিয়েছে ইন্ডিয়ান কোস্টগার্ডের হলদিয়া হেডকোয়ার্টার। ইতিমধ্যে সাগরে নাইট ভিশন ক্যামেরা বসানো হয়েছে। রাতে সুচারুভাবে নজরদারি করার জন্য এই প্রযুক্তির ব্যবহার নিরাপত্তাকে জোরদার করবে বলে মনে করছেন কোস্টগার্ড কর্তারা। জলপথের পাশাপাশি আকাশপথে দুটি ডরিয়ার কপ্টার 24 ঘন্টা নজরদারির কাজে নিয়োজিত। আগামী দিনে দীঘা থেকে হলদিয়া ধারণ ধারবার হয়ে ফ্রেজারগঞ্জ পর্যন্ত উপকূল এলাকায় কড়া নজরদারি করবে উপকূলরক্ষী বাহিনী। উপকূলবর্তী এলাকার মৎস্যজীবীদের মাছ ধরার বিষয়ে প্রয়োজনীয় নিরাপত্তা সরঞ্জাম ব্যবহারেও তারা বিশেষ জোর দিয়েছেন। সেজন্য বছরের বিভিন্ন সময় উপকূল এলাকার মৎস্যজীবীদের নিয়ে তারা বিভিন্ন সচেতনতামূলক কর্মসূচি গ্রহণ করেছেন। Boat will be float or not. It is always better to take precaution than bring your people out. And this is what we have done this year. Last year also there were about more than 400 or 500 people in the sea. So these are the vessels which are very specialized in this. And I must tell you that the Sundarbans area, where nobody goes, we are the only one, apart from the forest department which goes there. And in the interface, the sea meets the land that is Sundarbans. These are the specialized vessels which we do for patrolling local lines where nobody else can come and go through water for other ship, water for submarine at the time they have to take prior to other countries. So we provide a continuous प्लान वगैरह यहाँ पे कुछ लीडरशिप स्कूल वगैरह बनाने के लिए है, पॉल्यूशन स्कूल है, बट उसके लिए अभी वक्त लगेगा। ये ए सी जो है हमारे 2000 से ऑपरेट कर रहे हैं और सबसे पहले होवर क्राफ्ट यही हल्दिया में ही आई थी। यदि आप देखेंगे कि जो होवर क्राफ्ट है ये एक ऐसा एक वेसल है जो कि समुद्र के ऊपर भी चल सकता है और लैंड के ऊपर भी चलता है। जो ये जो हमारा सुंदरबंस का एरिया है जहाँ पे कि स्मॉल बोट्स या शिप वगैरह नहीं पहुँच सकते हैं, तो वहाँ पे हमारे लिए हमारी कार्रवाई है, सर्च एंड रेस्क्यू हो गया या सिक्योरिटी सेफ्टी एटसेट्रा कैरी आउट करने के लिए एक आइडियल वेसल। और ये हम करीब 24-25 साल से चला रहे हैं। हम आपको बताना चाहते हैं इन्होंने अपना बहुत योगदान दिया हुआ है सर्च एंड रेस्क्यू मोबाइल का सेफ्टी में प्रोटेक्शन के लिए, और हमने बहुत सारे इलीगल वेसल को भी अप्रहेंड किया हुआ है किसी भी। सर, इस दलदली इलाकों में जहाँ नॉर्मल फास्ट मूविंग बोट्स को लेकर पहुँचना मुश्किल हो, तो वहाँ इन्फिल्ट्रेशन ब्रिज हो या फिर किसी तरीके का ड्रग स्मगलिंग हो, इन चीज़ों को रोकने में कितनी कारगर होती है? ये सारे कार्य के लिए ये बहुत ज़्यादा मतलब कि यूजफुल है। और जहाँ पे कोई बोट नहीं जा सकती तो आप समझ सकते हैं कि थोड़ा डिफिकल्ट होता है, बट हम वहाँ पे भी जाके देखते रहते हैं। ज़्यादातर ये अगर आप देखेंगे कि समुंदर की साइड से हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है, समुंदर की साइड से अगर कोई आ रहा है तो उसको रोकने के लिए। रिवराइन एरिया वगैरह जो है वो दूसरे एजेंसी हैं, तो हम जो है हमारा जो ACV है और समुंदर में भी, और उसको जहाँ समुंदर जो है ज़मीन के साथ मिलता है, बीच
बीच एरिया होता है वहाँ पे ऑपरेट करता है, उसके लिए बहुत अच्छी है। सर रेडार स्टेशन की आपने बात की थी कि यहाँ पर और भी उसे काफी ज्यादा बेहतरीन बनाया जा रहा, नए रेडार स्टेशन भी आ रहे हैं, तो थोड़ा क्या संख्या में आ रही है और किस तरह से इस एरिया में, इस एरिया में ऑलरेडी जो है उड़ीसा में दो हैं, एक पारादीप में है और एक गोपालपुर में है, और यहाँ पे हल्दिया में और सागर आइलैंड में है, और अभी जो है फ्रेजरगंज जो कि हमारा जो सुंदरबंस के बहुत ही नज़दीक आइलैंड है, और वहाँ पे हमारा रेडार स्टेशन ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। ऑपरेशन उसके जो है वो दो तीन महीने में शुरू हो जाएगा, एक दिनपुट में आ रहा है वेस्ट बंगाल में, और उड़ीसा में चंद्रभागा में, और एक अराकुडा में वो आ रहा है। तो हमारे इस एरिया में 8 रेडार स्टेशन हो जाएंगे, और रेडार स्टेशन केवल रेडार ही नहीं, उनमें कैमरे भी लगे हुए हैं और भी वगैरह सेंसर्स वगैरह हैं, जिससे हमको और भी इंफॉर्मेशन वगैरह मिलती रहती है, सो दैट वी हमारा जो कार्य करना है, जो हमारा जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, उसको हम अच्छी तरह से सर मजागांव जो रिपोर्ट है उसके साथ कोई लगभग जो उनके कोई एआई को जो इंक्लूड कर रहा है पोस्ट पोस्टल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इंडक्ट किया जा रहा है। हमारे जो भी है, जो भी नए वाले वेसल्स वगैरह बनते हैं, वो पूरी जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है उसको ध्यान में रखते हुए बनाए जाते हैं। GMDSS जो सेफ्टी सिस्टम होता है वो उसके जो इक्विपमेंट्स वगैरह होते हैं कम्युनिकेशन के, वो भी लगाए जा रहे हैं। जो प्रोपल्शन की मशीनरी है वो भी सारी अच्छी होती हैं। हर एक जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी हमारे में लगाया जाता है, तो MDL में भी जो जहाज बन रहे हैं उसमें भी ठीक है। थैंक यू सर, थैंक यू। केकर पेस्ट्री ते जीवे जल शपरी वाव अशा ते लाजवाब न्यू विद्युत बेकारी टिप टॉप टीवी में और हैप्पी पार्टी न्यू विद्युत बेकारी मंडे टू संडे छोटो बड़ो सवार पछंद एकटाई न्यू विद्युत बेकारी प्रतिदिन चाय चाय।